और खा लें। पानी के साथ, नीम गर्म पानी के साथ खानी है, चाय या दूध नहीं पीना। ये खांसी के ज़रिए आपकी बलगम को जो जमी हुई है नहीं निकलती, आपकी जान नहीं छूटती, ना आउट होती है, ना अंदर से वो जमी निकलती है। इंशाअल्लाह वो ख़त्म हो जाएगी। जब आप खांसेंगे तो वो बलगम इंशाअल्लाह आउट होती जाएगी। आपके फेफड़ों से जो बलगम है वो निकल जाएगी, मज़ीद पैदा नहीं होगी। बेहतरीन सादा सा नुस्खा है जो आपकी खिदमत पे पेश किया है। आपने अंडा लेना है, इसको आप फ्राई करें। फ्राई इस तरह करना है कि जल्द ही इसको आपने उतार लेना है, पूरी तरह हार्ड ना हो। मिसाल तौर एक अंडा है तो आपने इसमें 3 रत्ती सल्फर पीसी हुई गंधक मिला दें और खा लें। पानी के साथ, नीम गर्म पानी के साथ खानी है, चाय या दूध नहीं पीना। इंशाअल्लाह वो ख़त्म हो जाएगी।